मार मार मारते। देख इतना बड़ा मुंह खोलता है। अच्छा ले ले वहां से नहीं जीत पाता, सामने से। मिठू, आज भड़का हुआ है। ये मिठू चुमा दे दो। बोल दे रहा है, बोल के दे रहा है। बहुत मिठू मिठू प्रीति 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 मिठू मिठू प्रीति। मिठू तो तुम बड़ा गा के बोलते हो, प्रीति पटाख से बोल देते हो। अले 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 अले, हंसी आ रही है क्या? हंस दो। हाँ प्रीति, हाँ। मुंह में बादाम दबाया हुआ तो बोलते जा रहा था कि बोल कैसे रहा है, मुंह में बादाम लिया तो। नहीं, बैठ के ठीक बोला था, बदमाशी करता है। अब मधुर बोलने की कोशिश करता। चिक्कू आ गई, कोरोना बाहर आ गया। तो मुंह दबा के ही बोलता है। मिट्टू कोरोना बाहर आ गया। बोलता है। मियाओ, हे मियाओ, खुशी हो रही है? हाँ बेटी, हाँ बेटी, हाँ बेटी। डिशम बताओ तो अच्छे से, गुस्सा कर दो। समझ में नहीं आया बोलना क्या है। और मिक्कू, मिक्कू, ये अंदर ही क्यों रह जाता है? बीटू, बोले बाप ले, छेड़ रही है तुम्हें, छेड़ रही है, छेड़ रही है। अरे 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 अरे, अरे मैं हूँ, मैं हूँ। अभी मूड में बोल, मूड में बोलने के है। ये क्या हो रहा है? अंदर क्यों रह जा रही है? मिट्टू हंसा दे रहा तुम यार। ये कौन सी आवाज थी? अरे अरे अरे, मिट्टू को भी हंसी आ गई। मिट्टू तुम हंस रहे तो भी हिल रहा है। पैर हिल रहा है तो भी हिल रहा है। हाँ वही तो, उसके साथ वो भी हिल रहा है। मिट्टू तुम्हें बड़ा मजा आ रहा है बोलने में। और वो बोल रहे ओ ओ मिट्टू हंसी आ रही है। हंस दो, हंस दो, हंस दो। अरे अरे, फंस गई, फंस गई। क्या खा रील फंस गई। अरे रील फंस गई। अरे बाप रे। इतनी मधुर आवाज में जरा से बोल रहे। पहली होगी म्याऊ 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 म्याऊ। सफाई करेगा।
क्या देख रहे?